दोस्तों, ए सास अपनी तीनों बहुओं से टेस्ट ले रही होती है, जिसमें पर्ची में लिखे जिस काम को जो बहू अच्छे तरीके से करेगी उसे करोड़ों रुपए के तिजोरी की चाबी मिलेगी। पहले घर के बड़ी बहू पर्ची लेती हैं, जिसमें लिखा है टॉयलेट साफ करो, पर बहू झूठ बोल देती है कि मुझे खाना पकाने का काम मिला है। उसके बाद घर की मंझली बहू पर्ची लेती है, उसमें भी लिखा है कि टॉयलेट साफ करो। फिर मंझली बहू भी झूठ बोलती है कि मुझे पैर दबाने का काम मिला है। फिर छोटी की बारी आती है और इसकी पर्ची में सेम वही लिखा होता है, लेकिन यह बहू सास से सच बोल है कि मुझे टॉयलेट साफ करने का काम मिला है। फिर सास कहती है कि मैं आराम करती हूं, तुम तीनों जुट जाओ अपने कामों में। फिर तीनों बहू अपने कामों में जुट जाती हैं। फिर फाइनल डिसीजन की बारी आती है और ठीक 2 घंटे बाद तीनों बहुएं अपने काम को खत्म कर सास के पास पहुंच जाती है। फिर सास कहती है कि मैं सभी पर्चियां में टॉयलेट साफ करने का काम ही लिखा था, लेकिन तुम दोनों बहुओं ने मुझे झूठ बोला। ये टेस्ट काम का नहीं, ईमानदारी का था,